हाय दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों, हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि कॉमेडी में जो साउंड लगते हैं वो कैसे डाउनलोड करें। दोस्तों, हम आपको ऐसी एक वेबसाइट बताएंगे जिसमें काफ़ी सारे अनलिमिटेड ट्रेंडिंग जो साउंड इफ़ेक्ट चल रहे होते हैं ट्रेंडिंग में, वो सारे आप डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से। दोस्तों, वीडियो के एंड तक बने रहें, आपको हम कैसे वो साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करना है वो सब बताएंगे। दोस्तों, अगर साउंड इफ़ेक्ट आप कॉमेडी वीडियो में नहीं लगाते हैं, कॉमेडी वीडियो चाहे जो वीडियो हो, अगर उसमें उसी के हिसाब से साउंड नहीं लगाते हैं, इफ़ेक्ट नहीं लगाते हैं, तो आपकी वीडियो इंटरेस्टिंग नहीं होगी। अगर इंटरेस्टिंग नहीं होगी तो ऑडियंस रुकेगी नहीं। तो दोस्तों, इंटरेस्टिंग वीडियो बनाने के लिए आप लोगों को वो साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करना बहुत ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, वीडियो के एंड तक बने रहें, आपको बताने वाले हैं कैसे उसको वेबसाइट खोलना है, कैसे डाउनलोड करना है। तो दोस्तों, एग्जांपल के लिए सबसे पहले आपको हम दिखा देते हैं, आपको कुछ साउंड इफ़ेक्ट सुना देते हैं कि कैसे वो साउंड इफ़ेक्ट होते हैं। आपको दिखा देते हैं कुछ एग्जांपल की। हमारी लाइब्रेरी खुल चुकी है म्यूज़िक की, ये सुन सकते हैं, ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं काफ़ी सारे जो म्यूज़िक। आपको हम आवाज़ खोल करके दिखा देते हैं। अच्छा, ठीक देख है। सकते हैं, ये जिम खराब हो जाएगा। मैं इस तरह की आपको काफ़ी सारी कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट मिल जाएंगे। दोस्तों, चलते हैं, हम आपको बताते हैं ये कैसे डाउनलोड करना है। तो सिंपल सा आप लोगों को बैक चले आना है ऐसे, और हम ओपन करते हैं अपना गूगल क्रोम। तो आप लोगों को गूगल अपना क्रोम ओपन करना है और यहाँ पर सर्च वाले आइकन पे आना है। यहाँ पर लिखना है myinstant.com। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं माई स्टैंड, लिख के हम यहाँ पर सर्च कर देते हैं। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह की एक वेबसाइट आ जाएगी। तो सबसे फर्स्ट वाली वेबसाइट पे आप लोगों को सिंपल सा ऐसे क्लिक करना है ऐसे, और आपके सामने वो जो है ट्रेंडिंग वाले साउंड सब आ जाएंगे। तो हम यहाँ पर आपको प्ले करके दिखा देते हैं। ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं कितने अच्छे, ये देख सकते हैं। ये देख सकते हैं, आपको काफ़ी सारे साउंड जो है सुना कर दिखा देते हैं। ये देख सकते हैं, बहुत सारे आपको साउंड इफेक्ट यहाँ मिल जाएंगे। आप इसको स्क्रॉल करते जाएंगे, यहाँ से आपको बहुत सारे इफेक्ट मिल जाएंगे। और यहाँ से ये 3 लाइन सेटिंग दिख रही है, इस पर क्लिक करना है आप लोगों को। यहाँ से आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं, जिस मोड में आपको लेना है उस मोड में आप लोग यहाँ से सर्च कर सकते हैं। और इसको अगर डाउनलोड तो करना ही पड़ेगा। तो ये लिखा है FAH, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है ऐसे, और ये देख सकते हैं इस तरह का कुछ इंटरफेस आ जाएगा। डाउनलोड MP3 पे आप लोग क्लिक करना है, डाउनलोड MP3। तो ये सिंपल सा आप लिख की फाइल जो है वो आपके वो फाइल में डाउनलोड हो जाएगी। देख सकते हैं हमारी फाइल जो है ये डाउनलोड हो चुकी है। यहाँ से आप ओपन भी कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो इस तरह से आपको डाउनलोड कर लेना है। और काफ़ी सारी वेबसाइट हैं, अगर आपको चाहिए तो हमें कमेंट कीजिए, हम उस पर वीडियो आपको बनाकर देंगे। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ से अब इसका ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं myinstant.com का। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो जब हम अपलोड करें तो सबसे पहले आप तक पहुँचे और आप इसका फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टाटा, बाय बाय।